अगर आप भी एक वीडियो क्रिएटर हो तो आप समझ ही सकते हो कि वीडियो में साउंड इफेक्ट कितने इंपॉर्टेंट होते हैं। ये किसी भी बोरिंग वीडियो को 100 टाइम्स बेटर बना सकते हैं। बट एक प्रॉब्लम है जो आपको भी आती होगी, आपके पास भी सिर्फ 1, 2 या 10, 12 साउंड इफेक्ट्स है। मेरा तो इतना लाइफ खराब हो गया है, इतना लाइफ खराब हो गया है मेरा। डोंट वरी भाई लोग, आज मैं तुम लोग को देने वाला हूँ 300 प्लस साउंड इफेक्ट का पैक, जिससे तुम्हारी एडिटिंग करते टाइम काफी ज्यादा हेल्प हो जाएगी। now अभी बात करते हैं कि तुम इस पैक को कैसे और कहां से डाउनलोड कर सकते हो। तो देखो कमेंट में तुमको ड्राइव का लिंक मिल जाएगा, जहां से तुम लोग इस पैक को इजीली डाउनलोड कर सकते हो। बस इतना ही था। Really, nigga? मैं दे दूंगा चोको।